हाय फ्रेंड्स, वेलकम टू सोनी टेक। और आज मैंने सोचा कुछ यूनिक टॉपिक लेकर आते हैं। तो आज मैं अपने फ्रेंड के पास आया हूँ जिसको मैंने करीब 1 साल पहले एक म्यूज़िक सिस्टम लगवा के दिया था। और मैंने सोचा क्यों ना इसका रिव्यू किया जाए, क्योंकि इसकी जो साउंड क्वालिटी वो काफ़ी अच्छी है। और इसके ऊपर मैंने वीडियो बनाने का काफ़ी पहले का सोचा हुआ था, लेकिन मेरे को टाइम नहीं मिल रहा था और मेरा फ्रेंड भी काफ़ी बिजी था। और इसको जो सिस्टम मैंने लगा के दिया है ये है JBL का सिस्टम, सिमिलर लाइक JBL, परंतु इसका जो नाम है वो JBL है, लेकिन साउंड इसकी पूरी JBL की तरह ही है। 19-21 का फ़र्क हो सकता है। अगर हम इसको कंपेयर करें सोनी या JBL की तरह, तो थोड़ा सा सोनी में पंची बेस मिलेगा, लेकिन इसमें भी आपको वैसी ही फीलिंग मिलेगी। और इसकी साउंड सुन के मेरा फ्रेंड जो वो पूरी तरह सेटिस्फाइड है। और ये हमें करीब 4500 का पड़ा था और प्रीवियसली 1 साल से ही चल रहा है और अब तक इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है। और इसलिए मैं आज अपने फ्रेंड के घर आया हूँ इस सिस्टम का रिव्यू करने के लिए। तो आइए आपको इसकी साउंड सुनाते हैं और पहले आपको इसका एक ओवरव्यू दिखाते हैं सिस्टम कैसा है और कहाँ पे मैंने इसको लगा के रखा हुआ है। सो ये हमारा JBL का 10 इंच का बेस ट्यूब और इसमें इनबिल्ट एम्प है, लेकिन इन्होंने जिस भी कंपनी ने इसको बनाया उन्होंने इसको लाइक JBL की कॉपी दी है, लेकिन इसकी साउंड भी काफ़ी सेटिस्फाइंग और JBL की तरह आती है। इस तरफ इसका सबवूफर है और यहाँ पे इसका एम्प है। इस टाइम अभी ये ऑन है और आप यहाँ पे JBL की ब्रांडिंग देख सकते हैं। यहाँ पे इसकी JBL की ब्रांडिंग देख सकते हैं। साइज भी इसका काफ़ी कॉम्पैक्ट है, ज़्यादा स्पेस नहीं लेता ये। और साउंड इसकी बहुत ही अल्टीमेट साउंड है। सो आइए आपको साउंड सुनाते हैं थोड़ी सी इसकी। डोर कर दो बंद। सो कॉपीराइट स्ट्राइक ना आ जाए, लेकिन चलो फिर भी ट्राई करते हैं। आपको आइडिया हो गया कि इसकी साउंड कितनी इसकी जो बेस है कितनी हैवी और पंची बेस है। सो अभी हम आपकी इसकी डिग्गी खोल के इसकी बेस सुनाते हैं कि इसकी पीछे बैक में ओपन इसकी बेस कैसे आती है। सो आइए पीछे चलते हैं। तो आपने जैसे कि JBL की साउंड क्वालिटी सुनी, तो हो सकता है माइक में इतनी अच्छी रिकॉर्डिंग ना हुई हो, लेकिन इसकी साउंड क्वालिटी बहुत ही अच्छी है। और मेरा फ्रेंड जो वो 1 साल से इसको यूज़ कर रहा है, हमें करीब 1 साल से ऊपर हो गया इसको इंस्टॉल किए हुए, और इसकी जो साउंड क्वालिटी वो बहुत ही सेटिस्फाइंग है। और इसकी हमें कंप्लीट कॉस्ट जो इंस्टॉलेशन प्लस वायरिंग वगैरह डाल के जो कॉस्ट पड़ी थी वो 4500 की पड़ी थी। और ये हो सकता है अलग अलग सिटीज़ में अलग अलग वेरी करे, लेकिन उसके बाद दोबारा से अभी तक नेक्स्ट टाइम तक ये मॉडल दोबारा से मार्केट में मैंने देखा नहीं बिकने के लिए आया हो। लेकिन इसकी जो साउंड क्वालिटी है वो अगर हम इसको दिखाएं ना तो कोई बोल नहीं सकता कि ये JBL है या JBL है। इसकी साउंड क्वालिटी इतनी, इसका जो बेस है इतना हार्ड और पंची है, और अभी 1 साल से इसमें एक बार भी कभी कोई प्रॉब्लम नहीं आई। हमने इसको लॉन्ग ट्रिप्स में भी यूज़ किया हुआ है और लॉन्ग ट्रिप्स के बावजूद भी ना तो कभी ये हीटअप हुआ ना इसमें कभी कोई प्रॉब्लम आई। सो ये था एक छोटा सा हमारा JBL के ऊपर रिव्यू। सो आई होप कि आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा। अगर अच्छा लगा हो तो इसको प्लीज़ लाइक एंड शेयर एंड सपोर्ट करना मेरे चैनल को। तो थैंक यू गाइस।